दोस्तों ये बंदा हर दिन कमाल कमाल की पेंटिंग को इतने रियलिस्टिक तरीके से बनाकर तैयार कर देता है जिसे देखकर तो आप सब लोग हैरान हो जाओगे। लेकिन दोस्तों आज इस लड़की की गर्लफ्रेंड इस रास्ते से अपनी गाड़ी को लेकर गुजरने वाली है और इसी बात का फायदा उठाकर ये लड़का रोड के बीच में जल्दी से रोड के बीच में अपनी स्किल का प्रयोग करते हुए जले हुए लकड़ी के टुकड़े कोयले को लेकर रोड के बीच में एक रियलिस्टिक गड्ढे को बनाकर तैयार कर देता है, जिसे देखकर तो ऐसा लग रहा है कि सचमुच में रोड के बीच में पानी भरा हुआ है। उसके बाद ये लड़का पास वाली झाड़ी में छुप जाता है और अपनी गर्लफ्रेंड के आने का वेट करता है। थोड़ी देर वेट करने के बाद जैसे उसकी गर्लफ्रेंड अपनी गाड़ी को लेकर आती है, फिर आगे जो उस लड़की के साथ हुआ उसे देखने से पहले अगर दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। फिर दोस्तों जैसे इसकी गर्लफ्रेंड अपनी गाड़ी को लेकर आ रही होती है तो रास्ते में गड्ढे को देखकर अपनी गाड़ी रोक लेती है।